गाइस ये 3 वीडियो हो रहा है, मैं एक वीडियो कट कर दूंगा, आप बुरा मत मानना। ये देखो, चलो चलते हैं आप। फिर से वही बच्चा है मेरा। और हाँ, फ़ोन में बात हो गई, मेरा नेट आ गया। तो ये वीडियो मैं अभी ये 2 तो अभी नहीं छोड़ूंगा, पहले 1 छोड़ूंगा फिर 2 छोड़ूंगा, क्योंकि लाइक और व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं मेरे, इसीलिए गाइस। नहीं तो मैं ऐसा तो नहीं करता कभी भी। चलो स्टार्ट करते हैं अभी। ये है 3 मतलब एग्जिट। तो चलो एग्जिट देखते हैं कैसा होगा हमारा एग्जिट, अच्छा या फिर बुरा। ये चैप्टर 2 है, अगर चैप्टर 3 आ गया गाइस तो मैं आपके लिए फिर से चैप्टर 3 भी प्ले करूँगा। तो चलो अभी टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं अभी। और ये गेम मेरा टेढ़ा क्यों लग रहा है? ये कह रहा है भाई, डरा था ये बच्चा। उसके उसके सर से निकल उसके सर से निकल। अच्छा मरने को तुमने उसको काट दिया, नहीं तो वो तुझे ही मार के खा जाता। एक्टिवेट कर दे 1 2 3। हो गया। बच्चा हाँ, ये रहा बच्चा। भाई इसको क्या हुआ? भाई मुझे मत मारना। अब ये स्किप होना चाहिए प्लीज। ना अंदर लगे। और ये सब हो गया। कुछ हुआ क्या? बच्चे तू अब कुछ नहीं कर सकता। अरे ये कर सकता है? नहीं। हाँ। कोड का मतलब जितना मुझे पता है कि कुछ तो कोड जैसा, कोड मतलब गोल जैसा कुछ। तो ये रहा, चलो ले।
नहीं। तुझे भी डर लगता है क्या? अरे हाँ, मुझे भी तो डर लगता है वो। ओ, ये बात भी करता है, लगा नहीं। चलो चलते यार, चलो रन। बहुत डर लग रहा है। ओ वो रहा, जितना मुझे लगता है कोर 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 आसपास लगाना। हाँ, क्या कहा था मैंने? और गाइस, आप मुझे एक गेम का नाम बताना जो फनी है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, पर ज़्यादा हॉरर मत बताना भाई, हार्ट अटैक। भाई इस बार तो पूरा का पूरा एकदम हिला डाला। चलो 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 चलो। और गाइस, इसको मैं पार्ट 2 भी बोल सकती हूँ, ये पार्ट 2 है एक तरीके से। नेविट को देखो भाई एक बार, पूरा नेविट नहीं लेगा इसको। गाइस ये बाकी, चलो चलो, एक बच्चा यहाँ पे नहीं आ सकता। गाइस मैं थोड़ा बात कर रहा था अपने किसी और के साथ, तो अब गेम शायद होने वाला है। अब तो भाई होगा ही, क्योंकि इतना लंबा ये क्या है? इसका तो पूरा हाथ भी टूट गया, और इसका दिल। ऐसे और कोई काम का नहीं है मिल। गाइस ये सबसे सैड सीन होगा आज तक का इस गेम में फुल। चलो, जिसने मेरा इतना साथ दिया वो ही मर गया लास्ट। अरे यार, घर का लाइन भी इस समय जाना पड़ गया। ये देखो एक बार, चलो गेम तो एंड हो गया अब। भाई गेम एंड हो गया। अरे मैं बार बार यही क्या ना बोल रहा हूँ, गेम एंड हो गया, गेम एंड हो गया। असल में गेम एंड नहीं, गेम असल में चैप्टर 3 आ गया अब।
तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और मुझे इंस्टा पे फॉलो कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अच्छे रहे, सुस्त रहे।